सो हाय एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउंड इफेक्ट्स के बारे में। दोस्तों आपने ये तो सुना ही होगा कि आप किसी भी बोरिंग वीडियो में साउंड इफेक्ट का यूज़ करके आप उसे भी अट्रैक्टिव बना सकते हो। तो दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता होता कि आप अपने वीडियो के लिए नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप अपने वीडियोज़ के लिए नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट बिल्कुल फ्री में आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा लंबा न करते वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अभी मैं आपको सारे साउंड इफेक्ट बारी बारी से प्ले करके दिखाऊंगा और साउंड इफेक्ट का नाम भी आपकी स्क्रीन पे देखने के लिए मिल जाएगा। आपको इसमें से जो भी साउंड इफेक्ट अच्छा लगता है आपको उसके नाम को नोट कर लेना है। फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप इस साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों आप लोग सबसे पहले साउंड इफेक्ट को सुन लीजिए। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आप इस साउंड इफेक्ट को आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो। उसके लिए आपको करना है दोस्तों, आपको सिंपल से अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। दोस्तों क्रोम ब्राउजर ओपन होती है आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपल से आपकी सर्च बार वाले ऑप्शन क्लिक करके आपको यहाँ पे एक वेबसाइट सर्च करनी जिसका नाम है पिक्साब। दोस्तों आप इस वाली वेबसाइट से किसी भी तरीके का साउंड इफेक्ट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे मैंने जैसे ही सर्च किया पिक्साब तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। आप दोस्तों सिंपल से इस पहली वाली वेबसाइट पे क्लिक कर देना। जैसे आप पहली वाली वेबसाइट पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। अब दोस्तों आप यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल करने देना, आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपल से आपकी साइड में स्क्रॉल करते हुए ना देना, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा साउंड इफेक्ट का। आप इस साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना देना, आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। अब दोस्तों आप इसमें अब दोस्तों आप देखेंगे आपके यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब आपके यहाँ पे एक सर्च बार का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपल से आपको इस पे क्लिक करना है। देन अभी आपको मैंने जो साउंड इफेक्ट का नाम आपको दिखाए हैं, आपको जो भी साउंड इफेक्ट अच्छा लगा हो उसी का नाम आपको यहाँ पे लिख दें। जैसे यहाँ पे लिखता हूँ माउस क्लिक। दोस्तों भी आप देखेंगे यहाँ पे मैंने इस माउस क्लिक वाले साउंड इफेक्ट को यहाँ पे सर्च कर लिया। अब आपको यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपल से आप इसमें से जो भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना हो आप यहाँ से प्ले वाले आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ से साउंड इफेक्ट को प्ले करके सुन लेना है। देन आपको यहाँ पे साइड में डाउनलोड का आइकन दिख रहा होगा, आप इस पे क्लिक कर देना है। फिर आप देखेंगे यहाँ पे मैंने साउंड इफेक्ट को डाउनलोड किया इसलिए यहाँ पे डाउनलोड अगेन का ऑप्शन आ रहा है। मैं डाउनलोड अगेन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे ना फाइल डाउनलोडेड का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। आप इसी तरीके से अपने साउंड इफेक्ट को बिल्कुल ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हो।